दोस्तों असल मकसद की तरफ चलते हैं कि ये जो मेडिसिन है वो मेडिसिन मिक्स कैसे करते हैं, किस चीज़ में मिक्स करते हैं। एक तो ये कि उसको आटे में मेडिसिन मिक्स नहीं करनी, कोशिश करें कि नहीं करें। अगर कोई चोकर वगैरह ना हो तो फिर उसमें इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन बेहतर ये है कि आप इस पाउडर को जो है ना वो चोकर में मिक्स करके दें। जब ये एक पैकेट है 250 ग्राम का, तो तरतीब आपको बताइए कि आधा, इसके दो हिस्से हैं, आधा सुबह आधा शाम, या आधा शाम को और आधा सुबह टाइम देते हैं। ये मैं आपको दिखाता हूँ। ये हमारे पास ये फिलिप्स है, ये हमारे पास ये चोकर बन रहा है, इसमें तकरीबन ज़्यादा तो चोकर ही है, इसमें मुझे ये आटा खुशबू ज़बरदस्त है, खुशबू भी सही है। इसमें तकरीबन तकरीबन ये है एक पाउडर है, एक पाउडर ये डाला, ये क्या करते हैं इसके अंदर इसे सेटिंग है, ये देखिए यहाँ पे तकरीबन तीन चीज़ें मिक्स की होती हैं जो एंटीबायोटिक होती हैं, जिसमें नज़ला बनाते हैं, उसकी खुशबू लेकर चेक करते हैं कि इसमें क्या क्या डाला हुआ है, खुशबू में तो पता चल ही जाता है कि क्या क्या चीज़ें इसमें डाली हैं। ये अजवाइन है, काला नमक है, जाविक अजवाइन है। पानी ले आओ, कोई थोड़ा सा पानी। इसकी करेंगे दो हिस्से, आप अभी में आप ये जो बच हो उसको ये चीज़ें अभी जो रख रही हैं, इस वक्त ये करीब ले आओ जल्दी, देखो इसको कैसे मिक्स करें, इसको अच्छा से मिक्स कर लेना है। मिक्स करके हल्का हल्का गीला करके इसकी पुड़ियाँ बनाते हैं। बस इतना गीला करना है कि स्टीम बन जाए, वो जिसका ये देखिए इससे ज़्यादा इसको ना पानी
जाहिर हो गई जब ये आपने ये वाली जो पाउडर इसको तैयार करने की सजेशन